नमस्कार, मैं आपके साथ प्रिया बंसल और आप देख रहे हैं हेल्थ चौक। दुनिया में बहुत से लोग खर्राटों से परेशान हैं। खुद तो उन्हें खर्राटे की समस्या रहती ही है, लेकिन आसपास के लोग उनके खर्राटों से परेशान रहते हैं। ब्रिटेन की लगभग आधी आबादी सोने के दौरान किसी न किसी समय खर्राटे लेती है। एक आंकड़ों के मुताबिक ब्रिटेन की 41.5% वयस्क आबादी सोने को लेकर संवेदनशील है। लेकिन आप चिंता मत कीजिए, इस चीज का भी उपाय है। आइए आपको बताते हैं। एक विशेषज्ञ ने दावा किया है कि खर्राटों से निजात दिलाने की ट्रिक उनके पास है। मनोवैज्ञानिक कैथरीन हॉल ने बताया कि सोने से पहले अंग्रेजी वर्णमाला के स्वर A-E-I-O-U को जोर से दोहराना खर्राटों का समाधान हो सकता है। उन्होंने कहा कि इससे गले की मांसपेशियों को मजबूती मिलेगी और सोने के दौरान वे कंपन नहीं करेंगे, जो खर्राटे का मुख्य कारण है। आइए आपको बताते हैं कि खर्राटे क्यों आते हैं। खर्राटों से निजात का उपाय तो आपने समझ ही लिया है, लेकिन सवाल अब ये उठता है कि खर्राटे आते ही क्यों हैं। खर्राटे आने के मुख्य कारण हो सकते हैं खर्राटे जीभ, गले, मुंह और श्वास नली के कारण हो सकता है। सांस अंदर लेने और छोड़ने पर ये कंपन करते हैं, जिससे खर्राटे आते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब आप सो रहे होते हैं तो शरीर में ये हिस्से शिथिल और संचूलक हो जाते हैं। वहीं आप बात आती है कि किसको आते हैं खर्राटे। ज्यादा वजन होने पर लोगों को खर्राटे की समस्या हो जाती है। इसके अलावा स्मोकिंग, ज्यादा शराब पीने, सोने के दौरान गले पर दबाव पड़ने से लोगों को भी खर्राटे की समस्या हो जाती है। कुछ रोग होने के चलते भी खर्राटे की समस्या होती है। उदाहरण के लिए स्लीप एपनिया होने पर खर्राटे का जोखिम रहता है। इस समस्या में सोने के दौरान सांस रुक रुक कर चलती है। तो ये था खर्राटे क्यों आते हैं और उससे कैसे निजात पाया जा सकता है। ऐसी और भी इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए आप बने रहिए हमारे चैनल हेल्थ चौक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।